एक मिनट देखो अभी बस हाँ हो गया। मैं बता दे रहा हूँ आपको, ठीक है, बाकी चीज़ें आप करो, मैं बता दे रहा हूँ। बाकी सारा सामान तो लिख लिया? ठीक है विशु, ये दूसरा पैकेट खोल लिया आपने। इसने खुद फाड़ा। विशी, आप नहीं लेना चीज़ी, ज़्यादा चीज़ी नहीं खाते, गंदे बच्चे खाते हैं। ठीक है, आप अब नहीं खाओगे ना? हाँ ठीक है। हाँ बोल रही है, पता नहीं खाएगी कि नहीं खाएगी।